एक ट्रेन 200 की रफ्तार से दौड़ी आ रही थी और ये 5 ट्रैकमैन लोग उसे देख भी ना सके कि कम मौत इन्हें कुचलकर निकल गई। यह हादसा उस वक्त हुआ जब 5 कर्मचारी रेलवे ट्रैक पर अपना काम कर रहे थे, बिना ये जाने कि मौत तेजी से उनकी ओर दौड़ रही है। इन लोगों को बताया गया कि ट्रेन को आने में अभी 11 मिनट का टाइम लगेगा, इसलिए ये बेफिक्र होकर अपना काम कर रहे थे। लेकिन असल में ट्रेन समय से पहले निकल चुकी थी, जो 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इनकी ओर दौड़ रही थी। लेकिन जब तक इन लोगों को ट्रेन की आवाज सुनाई दी, तब तक ट्रेन बहुत पास आ चुकी थी कि इनको भागने तक का भी मौका नहीं मिला, जिनमें से 4 लोगों की वही मौके पर मौत हो गई, जबकि एक कर्मचारी बुरी तरह घायल हो गया।